بسم الله الرحمن الرحيم. Glowing school system. Respected viewers and glowing students, assalamu alaikum. Welcome to Glow e-school system online classes. Hope you all are doing well. I am your class teacher Nadia Noman and I will be teaching you science. You can watch this lecture on our YouTube channel as well. Please subscribe our channel to get latest lectures and academic updates. Please use Glow mobile app for downloading of notes, home tasks and periodic tests. This lecture will be sent to you on your class WhatsApp group as well. Thank you. Target of our today's lecture, outcomes of the lecture is homework, test or exercise question answers. By the end of this lecture, I am going to give you some home tasks which will include some exercise questions or tests. Please complete this home task on your subject copy and submit it back to us for checking. Please note these home tasks have marks which will be awarded in the first exam, so try to complete all given tasks in time. Hope you will enjoy this lecture and it will add to your academic growth as well. Introduction of our today's lecture. The title of our today's lesson is Living Thing. In this chapter, we will cover our unit reading, book exercise and assignment work. So let's start now. As you can see, our title of unit number 1 is Living Thing, yani zinda cheezein. Living things need air, food and water to live. Zinda cheezon ko zinda rehne ke liye, zindagi guzarne ke liye hawa, pani aur khuraak ki zarurat hoti hai. Now turn your next page, page number 2. Living things. There are many kinds of living things on earth. Zameen pe bahut tarah ki zinda cheezein paayi jaati hain. Earth is the only planet which have water. Zameen ek wahid aisa sayara hai jis par pani maujood hai and a gas called oxygen aur ek gas paayi jaati hai jisme hum saans lete hain yani oxygen. All living things need water and oxygen to live. Tamam zinda cheezon ko zinda rehne ke liye hawa aur oxygen ki zarurat hoti hai. They also need food aur unko khuraak ki bhi zarurat hoti hai. Living things need air. जिंदा चीज़ों को हवा की भी ज़रूरत होती है. All living things need air. When we breathe in, we take in oxygen from the air. हमें ज़िंदा रहने के लिए जहाँ ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, हम सांस अंदर लेके जाते हैं हवा से, तो ऑक्सीजन हमारे अंदर जाती है. ऑक्सीजन हेल्प्स टू बर्न द फूड. ऑक्सीजन जो है हमारी खुराक को तोड़ने में इस्तेमाल होती है. दैट इज़ इनसाइड अवर बॉडीज, जो कि हमारे जिस्मों के अंदर होती है. दिस मेक्स एनर्जी फॉर अवर बॉडीज, जो टूटने के बाद हमारी बॉडीज़ के लिए एनर्जी डिवेलप करती हैं. एनर्जी हेल्प्स लिविंग थिंग्स टू मूव एंड वर्क. एनर्जी जो है हमें इस चीज़ की पावर देती है कि हम अपने आप को वर्क करने के लिए या मूव करने के लिए बॉडी को तैयार कर सकें. टेकिंग ऑक्सीजन इन टू द बॉडी इज कॉल्ड ब्रीदिंग. ऑक्सीजन को बॉडी के अंदर लेके जाने के अमल को ब्रीथिंग यानी सांस लेने का अमल कहते हैं. विच इन फिश ब्रीथ द ऑक्सीजन दैट इज डिजॉल्व इन द वाटर इन विच दे लिव. मछलियाँ पानी में जो ऑक्सीजन मौजूद होती है उसको अपने बॉडी के अंदर ले जाकर सांस लेने के लिए इस्तेमाल करती हैं. दे ब्रीथ थ्रू देयर गिल्स, वो अपनी गिल्स के थ्रू, जिसको उर्दू में गलफड़े कहते हैं, वहाँ से सांस अंदर लेके जाते हैं. एनिमल्स लिविंग ऑन लैंड ब्रीथ बाय टेकिंग एयर इनटू देयर लंग्स. एनिमल लिविंग ऑन लैंड ब्रीथ बाय द टेकिंग एयर इन टू देयर लंग्स. जानवर जो कि ज़मीन पर रहते हैं सांस लेने के लिए अपने फेफड़ों को इस्तेमाल करते हैं. प्लांट्स ऑल्सो ब्रीथ, पौधे भी सांस लेते हैं. दे टेक इन एयर थ्रू टाइनी होल्स इन देयर लीव्स. पौधे अपनी पत्तों में मौजूद बारीक सुराखों से हवा को अंदर खींचते हैं. दीज टाइनी होल्स आर कॉल्ड स्टोमेटा. ये छोटे छोटे सुराख स्टोमेटा कहलाते हैं. इंसेक्ट्स ब्रीथ थ्रू देयर स्मॉल होल्स इन द साइड ऑफ देयर बॉडीज. छोटे हशरात जो हैं अपनी बॉडी में मौजूद छोटे छोटे सुराख जो कि उनकी बॉडी के साइड्स पर मौजूद होते हैं उससे हवा को अंदर खींचते हैं. नाउ टर्न योर पेज नंबर 3. थिंग्स नीड वाटर. जैसा कि पौधों को और जानवरों को जिंदा रहने के लिए हवा की ज़रूरत होती है, इसी तरह पानी की भी ज़रूरत होती है. एवरी लिविंग थिंग्स इज मेड अप मोस्टली ऑफ वाटर. हमारी जो जिस्म है मोस्ट पोर्शन जो होता है उसका वो वाटर पर डिपेंड करता है. थ्री क्वार्टर्स ऑफ द बॉडी इज मेड अप ऑफ वाटर. हमारे जिस्म का 3 हिस्से पानी ही पर डिपेंड करता है. वाटर हेल्प्स टू कैरी फूड फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द बॉडी टू अनदर.
पानी जिसम में खुराक एक जगह से दूसरी जगह तक मूव करवाने में हेल्प करता है. इट स्टॉप द बॉडी फ्रॉम बिकमिंग ड्राई. ये जिसम को खुश्क होने से बचाता है. व्हेन वी फील थर्स्टी. जब हमें प्यास महसूस होती है, इट मीन्स आवर बॉडी नीड्स वाटर. इसका मतलब होता है कि हमारी बॉडी को पानी की ज़रूरत है. प्लांट्स यूज वाटर टू मेक फूड. पौधे अपनी खुराक बनाने के लिए पानी को इस्तेमाल करते हैं. वाटर हेल्प्स प्लांट्स टू स्टैंड अपराइट. इसके साथ साथ पानी जो है पौधों को बिल्कुल सीधा खड़ा रहने में हेल्प करता है. इफ वी डू नॉट वाटर द प्लांट द इट ड्राइज अप एंड डाइज. अगर हम पौधों को पानी ना दें तो वो खुश्क हो जाएंगे और मर जाएंगे. प्लांट्स नीड वाटर टू मेक देयर फूड और बॉडी नीड्स वाटर एज वेल. नाउ टर्न योर पेज नंबर 4. लिविंग थिंग्स नीड फूड. एज वी ऑलरेडी स्टडी अबाउट द एयर एंड वाटर, नाउ वी स्टडी अबाउट द फूड. All living things need food to stay alive. तमाम जिंदा चीज़ों को जिंदा रहने के लिए खुराक की भी ज़रूरत होती है. Food gives them energy to grow and to stay healthy. उनको अपने आप को बढ़ने और हेल्दी रहने के लिए, सेहतमंद रहने के लिए खुराक की ज़रूरत होती है, जिससे वो एनर्जी डिवेलप करते हैं. एनर्जी कीप्स देयर बॉडी मूविंग एंड वर्किंग. एनर्जी ही वो ऐसी चीज़ है जो हमारी जिस्म को मूव करने में और काम करने में हेल्प करती है. फूड ऑल्सो रिपेयर्स पार्ट्स दैट हैव बिकम वॉर्न आउट. हमारी बॉडी के कुछ पार्ट ऐसे जो कि जख्मी हो जाते हैं या ख़राब होते हैं, पौधों जो हमारी खुराक है उनको रिपेयर, उनको दोबारा सही करने में मदद देते हैं. नेक्स्ट, एज यू कैन सी हर्बिवर्स, ग्रीन प्लांट्स कैन मेक देयर ओन फूड इन द सनलाइट. जितने भी ग्रीन पौधे हैं वो अपनी सूरज की रोशनी की मौजूदगी में खुराक बनाते हैं. एनिमल्स कैन नॉट मेक देयर ओन फूड. जानवर अपनी खुराक खुद नहीं बना पाते हैं. सम प्लांट्स, सम एनिमल्स ईट प्लांट्स. कुछ पौधे जानवर पौधों को खाकर जिंदा रहते हैं. दे आर कॉल्ड हर्बिवर्स. उनको हम हर्बिवर्स बोलते हैं. काउस, माइस, हॉर्सेज, रैबिट्स एंड शीप्स आर द हर्बिवर्स. जितने भी गाय, चूहे, घोड़े, खरगोश और भेड़े वगैरह हैं, ये सब हर्बिवर्स में आती हैं. नाउ टर्न योर पेज नंबर 5. कार्निवर्स. एनिमल्स दैट ईट द मीट ऑफ अदर एनिमल्स आर कॉल्ड कार्निवर्स. वो जानवर जो दूसरे जानवरों का गोश्त खाकर, यानी दूसरे जानवर खाकर जिंदा रहते हैं, कार्निवर्स कहलाते हैं. लायंस, टाइगर्स, डॉग्स एंड कैट्स आर कार्निवर्स. जिनमें शेर, चीता, कुत्ते और बिल्लियाँ जो हैं कार्निवर्स की एग्जाम्पल हैं. थर्ड जो है टाइप वो ऑमनीवर्स है. ह्यूमन बींग्स एंड सम अदर एनिमल्स ईट बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स. जिंदा जितने भी जानवर, इंसान हैं और कुछ जानवर हैं, वो पौधे और जानवर दोनों को खाकर जिंदा रहते हैं. दे आर कॉल्ड ऑमनीवर्स. ऐसों को ऑमनीवर्स कहते हैं. हैंस एंड मैनी बर्ड्स लाइक क्रोज एंड आर ऑमनीवर्स. मुर्गियों और बहुत से दूसरे परिंदों के तरह कौवा भी ओमनीवर्स की कैटेगरी में आता है. हाउ टू यू फूड यूज. खुराक कैसे इस्तेमाल की जाती है. द फूड दैट इज टेकन इन टू द बॉडी इज ब्रोकन डाउन इन टू सिंपल पार्टिकल्स. जब हम खुराक को अंदर लेकर जाते हैं तो वो छोटे छोटे पार्टिकल्स, यानी छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाती है. इट इज़ यूज बाय द बॉडी टू ग्रो. ये जिसम जो है हमारा, इसको एनर्जी डिवेलप करने के लिए, ग्रो करने के लिए यूज़ करता है. सम फूड स्टोर्ड इन द बॉडी एंड कैन बी यूज लेटर. कुछ जो खुराक की एनर्जी है वो स्टोर हो जाती है बॉडी में और दोबारा बाद के इस्तेमाल के लिए रखी जाती है. इन एनिमल्स फूड इज स्टोर्ड एज अ लेयर ऑफ फैट अंडर द स्किन. जानवरों में ये जो एनर्जी की लेयर है वो फैट्स की फॉर्म में स्किन के अंदर सेव होती है. इन प्लांट्स फूड इज स्टोर्ड इन द स्टेम्स, रूट्स एंड सीड्स. पौधों में ये खुराक जो है वो उनकी शाखों में, उनकी जड़ों में और उनके बीजों में होती है. इट इज़ ऑल्सो स्टोर्ड इन द लीव्स एंड फ्रूट्स. और वो पत्तों में या फल के अंदर भी स्टोर की जाती है. आपको नीचे एक डायग्राम भी नजर आ रहा है जिसमें बीट रूट और पोटैटो नजर आ रहा है. आप देख सकते हो कि इसमें आपको पौधे की जड़ में, यानी रूट में, ये एनर्जी स्टोर होती है जो कि फ्रूट की फॉर्म में होगी. नाउ एज यू स्टडी ऑल द होल चैप्टर, यू नो अबाउट द लिविंग थिंग्स. हाउ कैन दे ब्रीथ, हाउ कैन दे ईट, हाउ कैन दे लिव और हाउ कैन दे मूव. तो आपको इससे ये पता चला होगा कि जिंदा जानवर या जिंदा जितने भी ह्यूमन बीइंग्स हैं या एनिमल्स हैं या पौधे हैं, वो किस तरह जिंदा रहते हैं, क्या खाते हैं, क्या कैसे बढ़ते हैं और उनको किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है. प्लस आपने इसमें पौधों और जानवरों की कैटेगरीज के बारे में भी पढ़ा. नाउ टर्न योर पेज नंबर 6. एज यू कैन सी देयर इज योर एक्सरसाइज पेज, पेज नंबर 6 एंड 7. यू हैव टू डन इट ऑन योर नोटबुक.
as they already given it to you on your assignment papers. Assignment page number 1 and assignment page number 2. You have also do this page on your notebook. Solve book exercise, write question answers from your assignment on your homework copy or notebook, solve assignment pages given above. Any questions?